वैसे आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि अभी अभी तो मैं अपने पैरों पर खड़ा हुआ हूं। ठीक से चलना शुरू भी नहीं किया मैंने, रफ्तार पकड़नी तो भी बाकी है। हुन्ने बैटल ग्राउंड 24/7 इन्ने वैर रन माड़ी दले यार इत्थे मिलदा ही रहना लाइफ फैंटेसी तरीक ते मैं बाई बाई कहण कई शांग ते दुपहर जिगरे दी गल वह दिल ठग दे शिकागो बोल बाणी तो मारूड़ वादू फील फोकी छड़ पाड़ दंदे ने जो रूफ वेंचेस्टर आए के ड्रामोन शूट पूरी लॉयल्टी ते रॉयल्टी ना कोई भी ना झूठ ओ ग्रिपिंग क्राइम ते ड्रामा ना कोई लीरे अपना वजूद मेरी गल भी ते सी कोई चक्कर नहीं चीका भी कढाऊं फिर भी लै घंटे वाली फील चक पाउंदा गेरड़ी सानू दस दे बले की ब्लड लाइन